नमस्कार दोस्तों, एमडी टेक्निकल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो एक नई वीडियो लेकर आया हूँ आपके सामने। तो ये बजाज कंपनी का सीलिंग फ़ैन है। इसमें कस्टमर ने सबसे पहले तो आपको बताता हूँ 4 एमएफडी का कंडेंसर डाल रखा है, जो कि कूलर का लगता है, लेकिन ये गलत कंडेंसर है। दूसरी बात, इसमें आवाज़ आ रही है कुछ, ये बेरिंग की भी प्रॉब्लम है। 4 एमएफडी कंडेंसर लगा है, तो उम्मीद करते हैं कि ये 100% जल चुका होगा। तो आज हम इसकी रिवाइंडिंग करेंगे और इसमें कौन सा कैपेसिटर लगेगा वो बताऊंगा, बेरिंग डलेंगे। तो बने रहिए हमारी वीडियो के साथ में। चैनल पर नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि इस पर की वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। जैसे कि मैंने कहा था कि पंखा 100% जल चुका होगा, तो आप देख सकते हैं कि इसकी हालत क्या है। स्टार्टिंग कोयल इसकी जल चुकी है, रनिंग सही है, लेकिन बनेगा तो पूरा ही, क्योंकि पहले स्टार्टिंग बनाई जाती है फिर रनिंग बनाई जाती है। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। इसे निकाल कर इसकी कॉइल कट कर फिर इसमें पेपर डालने के बाद मिलते हैं। इसमें ये दोस्तों 12+12 है, तो 12+12 का जो डाटा है वो बताऊंगा। ये अधिकतर तो क्या होता है कि जो बजाज का फ़ैन होता है वो उसमें 37 नंबर वायर का उपयोग किया जाता है, तो कभी कभार इसमें 36 का उपयोग किया जाता है, लेकिन हम 36 नंबर से ही बनाएंगे। और 36 से हम 380 और 410 टर्न इसमें देंगे, ताकि ये इसकी जो चलने की जो कैपेसिटी है और इसकी जो आरपीएम है वो घटे ना। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। तो दोस्तों, ये जो 12+12 सीलिंग फैन हमने कंप्लीट कर चुका हूँ मैं। तो इसमें 375 टन हमने इसमें दिए हैं स्टार्टिंग में, और 410 टन हम देंगे रनिंग कोयल में। तो आप स्टेटर कुछ इस प्रकार से बना हुआ है, हमारा 3 तार में बना हुआ है। और ये जो 3 तार का जो वायर कैसे निकालते हैं, इसकी वीडियो हमारे चैनल पे उपलब्ध है, तो आप देख सकते हैं। दोस्तों, ये बजाज का सीलिंग फैन हमारा कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं। पहले इसमें से आवाज़ आ रही थी, इसमें बेरिंग वेरिंग सब कंप्लीट कर चुका हूँ। इसमें हमने कैपेसिटर डाला है, कैपेसिटर इसमें हमने 2.5 का कैपेसिटर डाला हुआ है ये। और आप ये देख सकते हैं कि इसकी पूरी कंप्लीट वाइंडिंग तार वार सब कंप्लीट कर चुके हैं। इसको मैं चलाकर दिखाता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं हमारा जो पंखा है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है।